ऑफ स्पेसीज 1859 में उन्होंने बताया कि इंसान और बाकी जीव जंतु क्रमिक विकास से बने हैं, ना कि भगवान ने उन्हें एक ही दिन बना दिया। अब बाइबल में क्या कहा गया है कि आदम और हव्वा को सीधे ईश्वर ने बनाया। और डार्विन के सिद्धांत में कहीं भी ये नहीं कहा गया कि ईश्वर ने मनुष्य की रचना नहीं की। यहां तक कि विकासवाद भी ये साबित नहीं करता कि ईश्वर ने दुनिया की रचना नहीं की। विकासवाद न तो ईश्वर के अस्तित्व को साबित करता है और न ही खंडित। इसलिए मसीहियों को विकासवाद के सत्य या असत्य होने से कोई समस्या नहीं है। यह कहना कि ईश्वर ने रचना नहीं की, जैसे आप ईश्वर के स्वभाव को जानते हैं और वह कहीं और बिजी था, न कि दुनिया बनाने में। ईश्वर की रचना को खारिज करने के लिए पहले आपको ईश्वर के बारे में तथ्य स्थापित करने होंगे और फिर उन्हें खंडित करना होगा। लेकिन आप अपने अनुमान को अंधाधुंध लागू कर देते हैं। यह ऐसा है जैसे आप लाल रंग को बिना जाने ये कह रहे हो कि यह लाल नहीं है।